Now, today's topic is lesson industrialization, and today we will start with Manchester's comes to India. In this, you have to learn the name of one British official, Henry Petullo. Henry Petullo का नेम आपको लर्न करना है. आपको वन मार्क में पूछा जा सकता है इस पर्सन के बारे में. Henry Petullo was official of East India Company and he was on the view that demand of Indian cotton textile would never go down because, as I've told you earlier, India was famous for its finer varieties of cotton and silk textile, and there was demand of Indian cotton textile and silk clothes in the whole of the world. So India was famous. And Henry Petullo, he was British official. He was official of East India Company in 1772. He said that demand of Indian cotton textile, Indian cotton and silk textile would never go down. But this demand, ye jo demand thi, came down. Aisa kya hua? Main answer is coming of the industrialization in Britain. अपने आप ही सोचो, अगर खुद के घर में इंडस्ट्रीज आ गई हैं तो क्या इंडस्ट्रियलिस्ट चाहेंगे इंडिया का टेक्सटाइल ब्रिटेन में आए? अभी भी नहीं चाहेंगे. इंडिया के लोग चाहते हैं कि चाइनीज मोबाइल, इंडिया के जो हमारे मोबाइल कंपनीज हैं वो चाहेंगी कि चाइनीज मोबाइल इंडिया में आए, बट आते हैं, है ना, क्योंकि वो चीप होते हैं तो लोग उसे प्रेफर कर लेते हैं. तो वो नहीं चाहते. कभी भी आप सोचो, नोकिया वाले चाहेंगे चाइनीज मोबाइल इंडिया में आए? नहीं. सेम हैपेंड इन ब्रिटेन. वहां पे क्या हुआ, ब्रिटेन के खुद की इंडस्ट्रीज आ चुकी थी एंड दे प्रेशराइज, इंडस्ट्रीज जो थी दे प्रेशराइज देयर गवर्नमेंट टू पुट रिस्ट्रिक्शंस ऑन द इंपोर्ट ऑफ इंडियन क्लोथ. जितना आप क्लोथ इंडिया से मंगवाते हो उस पर बैन लगाओ. इंडस्ट्रीज ने अपनी गवर्नमेंट को फोर्स किया एंड गवर्नमेंट पुट रिस्ट्रिक्शंस. नाउ अवर वीवर्स, दे हैड टू पे कस्टम ड्यूटीज while carrying their cloth to British markets or European markets. They had to pay custom duties. So due to this, demand of Indian cotton textile and silk textile came down chali gayi. Britain mein earlier, ab yahan pe learn karne wala kya hai, first of all Henry Petullo ka name, who said demand of Indian cotton textile would never go down in Britain. Henry Petullo who was British official of East India Company. Aap ye bhi bata sakte ho, theek hai. तो फिर आपको बताना है कि डिमांड, व्हाई डिमांड ऑफ इंडियन कॉटन टेक्सटाइल केम डाउन, बिकॉज ऑफ द कमिंग ऑफ इंडस्ट्रियलाइजेशन इन ब्रिटेन. अब यहाँ पे आपको आ जाना है कि अर्लियर, अब यहाँ पे इयर्स हैं. अर्लियर इन 1811 एंड 12 आपको इयर्स में बता रही हूँ. 1811 एंड 12 में डिमांड ऑफ कॉटन टेक्सटाइल जो थी ना, दैट वॉज 33% ब्रिटेन कॉटन टेक्सटाइल जाती थी. 1811 एंड 12 में जो कॉटन टेक्सटाइल 33% जाती थी, देखना वो कैसे डाउन जाएगी. अब वही डिमांड 1850-51 में रहेगी 3%. 1811-12 में ये 33% थी, बाद में कितनी रह गई? I've told you no need to learn this. 33% डिमांड वाज अर्लियर. कॉटन टेक्सटाइल की डिमांड पहले कितनी थी? 33%. बट इट केम down and left only 3%. Earlier raw cotton jo thi, that was only 5%. Britain imported only 5% raw cotton kyunki uske itna zyada industries nahi thi. But now ye kitni ho gayi? 35%. Wo 33 se 3 aa gayi, ye 5 se 35 ho gayi. It means kiski demand badh gayi? Raw cotton. Kiski down gayi? Textile. ये कितना इजी है लर्न करना. 33 से 35 कितना इजी है लर्न करना. ऐसा क्यों? बिकॉज ब्रिटेन में खुद की इंडस्ट्रीज आ चुकी थी. नो, ब्रिटिश इंडस्ट्रीज नीडेड रॉ मटेरियल. उन्हें अब रॉ मटेरियल चाहिए था, ब्रिटेन को रॉ मटेरियल चाहिए था टू फीड इट्स इंडस्ट्रीज. दैट्स व्हाई डिमांड ऑफ रॉ कॉटन, अर्लियर इट वॉज 5%, नाउ इट इंक्रीज टू 35%. तो ये लर्न हो गया, किसकी डिमांड बढ़ी, किसकी डाउन गई. इज इट क्लियर? किसने कहा था डिमांड कभी भी डाउन नहीं जाएगी, बट वो तो डाउन गई.
earlier it was 33%, but now it left only 3%. So demand to down gate means Henry Petullo ke hi views jo the wo sach nahi hue the, hai na? Kyunki Britain mein kya aa chuki thi? Industrialization. So so many one more questions can be framed from this topic. Theek hai? What was the demand? आपको पूछा जा सकता है earlier demand of cotton textile in Britain was cotton textile 33%. It came down to and earlier Britain imported only 10% of cotton and it increased to 35%. तो उसका नेम याद रखो हेनरी पेटुलो का. ठीक है, क्यों ये सब कुछ हुआ विद द कमिंग ऑफ इंडस्ट्रियलाइजेशन एंड ब्रिटेन, रीजन भी बताना चाहिए पीछे से. नेक्स्ट, अब इसके बाद आपका आ जाना है कमिंग ऑफ फैक्ट्रीज इन इंडिया. अब इंडिया में फैक्ट्रीज आई, तो हियर यू हैव टू राइट द नेम ऑफ फ्यू फैक्ट्रीज. ये आप नोट करोगे, फर्स्ट कॉटन मिल इन बॉम्बे इन 1854. तो हियर यू हैव टू लर्न यर्स. फर्स्ट कॉटन मिल वॉज सेटअप इन बॉम्बे इन 1854. नेक्स्ट, then four mills, then it was followed by four mills in 1862. First cotton mill was set up in Bombay in which year? 1854. And then in 1862 how many mills? Four mills. And first jute mill in Bengal 1855. You have to learn the years here. First jute mill in Bengal in which year? 1855. जूट मिल का आपको प्लेस पूछ सकते हैं. फर्स्ट जूट मिल वाज सेट अप इन, फर्स्ट कॉटन मिल वाज सेट अप इन बॉम्बे, तो आपको प्लेसेस पूछ सकते हैं. ठीक है, नेक्स्ट, एल्गिन मिल इन नॉर्थ इंडिया. एल्गिन मिल नॉर्थ इंडिया कानपुर. एल्गिन मिल कानपुर लिख दो. एल्गिन मिल कानपुर. एल्गिन मिल कानपुर. एल्गिन मिल कहां पे हुई सेटअप? कानपुर. नेक्स्ट, फर्स्ट कॉटन मिल इन अहमदाबाद. अहमदाबाद में कब सेटअप हुई? 1861. बॉम्बे में कब सेटअप हुई? 1854. एंड अहमदाबाद में कब सेटअप हुई? 1861. ऐसे पूछ सकते हैं ना, फर्स्ट कॉटन मिल इन अहमदाबाद वाज सेट अप इन 1854 1861. नेक्स्ट, यू हैव डन स्पिनिंग जर्नी. आई थिंक नो डन. हू डिवाइस दिस? जेम्स हार्ग्रीव्स, पता है ना. एंड इन 1764 क्या हुआ ना ये स्पिनिंग जर्नी. ओके, नेक्स्ट, एंटरप्रेन्योर्स, अर्ली एंटरप्रेन्योर्स. हियर यू हैव टू लर्न सम नेम्स. फर्स्ट ऑफ ऑल तो आपको लिखना है फादर ऑफ इंडियन इंडस्ट्री, जमशेद जी नुसरवंजी टाटा. फादर ऑफ इंडियन इंडस्ट्री कौन है? जमशेद जी नुसरवंजी टाटा. हु इज नोन एज फादर ऑफ इंडियन इंडस्ट्री? जमशेद जी नुसरवंजी टाटा. इज इट क्लियर? फादर ऑफ इंडियन इंडस्ट्री. पारसी बिजनेसमैन थे ये. फादर ऑफ इंडियन इंडस्ट्री. हु इज नोन एज फादर ऑफ इंडियन इंडस्ट्री? जमशेद जी नुसरवंजी टाटा. पारसी बिजनेसमैन थे. तो अब एक एक करके आप नाम लिखते जाओ. द्वारका नाथ टैगोर सेटअप six joint stock companies. Dwarka Nath Tagore set up six joint stock companies. Set up six joint stock companies in Bengal. Dwarka Nath Tagore. His business sank down. उसका business डूब गया था, but showed ways to others. नहीं लिखना, वैसे बता रही हूँ. Set up six joint stock companies in Bengal. Dwarka Nath Tagore का name learn करना है यार. Next, Dinsha Pettit.
दिनशा पेटिट, ये भी पारसी बिजनेसमैन, दिनशा पेटिट पारसी बिजनेसमैन, दिनशा पेटिट पारसी बिजनेसमैन सेटअप कॉटन मिल इन बॉम्बे. दीज रिच पीपल अर्न्ड वेल्थ थ्रू, अब इनके पास पैसा कहां से आया, थ्रू कॉटन शिपमेंट टू ब्रिटेन और ओपियम ट्रेड. ओपियम कहां भेजते थे ये लोग, चाइना. नाइन्थ में पढ़ा ये चैप्टर, नहीं नाइन्थ में भी था फुल फ्लेज चैप्टर. नाउ लिसन केयरफुली, दीज एंटरप्रेन्योर्स कहां से पैसा आया इनके पास, दे अर्न्ड मनी थ्रू कॉटन शिपमेंट. कॉटन शिपमेंट, कॉटन कहां भेजते थे, टू ब्रिटेन, एंड ओपियम टू चाइना. ओपियम किधर भेजते थे, ओपियम पता है ना, ड्रग्स. दीज एंटरप्रेन्योर्स अर्न्ड मनी टू कॉटन शिपमेंट, कॉटन किधर, ब्रिटेन, एंड ओपियम टू चाइना. तो इससे इनके ये वाले बिजनेस थे, इसलिए लोग बहुत रिच थे, एंड दे सेट अप देयर इंडस्ट्रीज मिल्स इन इंडिया. नेक्स्ट, सेठ हुकमचंद, सेठ हुकमचंद सेट अप फर्स्ट जूट मिल, जूट मिल इन कलकत्ता इन 1917. हू सेट अप जूट मिल, जूट मिल इन कलकत्ता, सेठ हुकमचंद. सेठ हुकमचंद सेट अप जूट मिल इन कलकत्ता इन 1917. ही वाज मारवाड़ी बिजनेसमैन, वो पारसी थे, ही वाज मारवाड़ी बिजनेसमैन. जी डी बिरला ऑल्सो सेट अप हिज इंडस्ट्रीज इन इंडिया. आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री पता है ना, जमशेद जी नुसरवन जी टाटा. आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री भी पूछा जाए तो जमशेद जी नुसरवन जी टाटा. नेक्स्ट, दीज एंटरप्रेन्योर्स हैड टू फेस लॉट्स ऑफ प्रॉब्लम्स विद द कमिंग ऑफ ब्रिटिश. अब एक मिनट, मैंने पहले आपको बताया ब्रिटिश आए तो वीवर्स हैड टू फेस लॉट्स ऑफ प्रॉब्लम्स, वर्कर्स हैड टू फेस लॉट्स ऑफ प्रॉब्लम. यू हैव डन गुमास्तास, गुमास्तास पढ़ा था, बस फिर आपने पढ़ा ना वीवर्स. वर्कर्स हैड टू फेस प्रॉब्लम्स विद द कमिंग ऑफ ब्रिटिश बिकॉज स्पिनिंग जेनी आई थी. तो वर्कर्स ने न्यू टेक्नोलॉजी पे अटैक किए थे, पता है ना, वर्कर्स अनएम्प्लॉयड हो गए थे बिकॉज विद द कमिंग ऑफ न्यू टेक्नोलॉजी दे लॉस्ट देयर जॉब्स. एंड वीवर्स आल्सो हैड टू फेस प्रॉब्लम्स बिकॉज दे लॉस्ट देयर चार्म ऑफ बार्गेनिंग, क्योंकि फोर यूरोपियन पावर्स इंडिया में आई हैं. मैंने बताया हुआ है ना ये सब कुछ, आपको बोला था पीडीएफ वर्ड करके लर्न करोगे, कभी गलत नहीं होगा. पीडीएफ मीन्स पोर्चुगीज, डच, फ्रेंच, एंड लेटर केम ब्रिटिश. ब्रिटिश ने आते सब कॉम्पिटिटर्स मार्केट से भगा दिया एंड बिकेम द सोल ट्रेडर. मोनोपोली ऑफ इंडियन ट्रेड केम इन द हैंड्स ऑफ ब्रिटिश. तो ब्रिटिश एस्टैब्लिश देयर मोनोपोली ओवर इंडियन ट्रेड. तो अब सबको प्रॉब्लम्स आई, वीवर्स को प्रॉब्लम्स आई, वर्कर्स को आई, इनको भी आई. एंटरप्रेन्योर्स ऑल्सो हैड टू फेस लॉट्स ऑफ प्रॉब्लम्स विद द कमिंग ऑफ ब्रिटिश. दे वर शिप्ड आउट ऑफ देयर शिपिंग बिजनेस. इनको इनके बिजनेस से ही निकाल दिया ब्रिटिश ने. अब इनके पास राइट नहीं था शिपिंग बिजनेस का, क्योंकि ब्रिटिश इंट्रोड्यूस देयर ओन शिप्स. एज दे इंट्रोड्यूस देयर ओन पोर्ट्स, पता है ना, खुद के पोर्ट्स इंट्रोड्यूस किए थे, ट्रेडर्स को, मर्चेंट्स को प्रॉब्लम आई थी, तो इनको शिपिंग बिजनेस से ही बाहर कर दिया ब्रिटिश ने. दीज पीपल हैड टू फेस लॉट्स ऑफ प्रॉब्लम्स. नेक्स्ट, एक और इनके इनको प्रॉब्लम थी, ये लोग सिर्फ फाइनेंस अपना पैसा इन्वेस्ट करते थे, फाइनेंशियल हेल्प जैसे कह लो, फाइनेंस जो है सारा पैसा इनका होता था, बट डिसीजन मेकिंग पावर इनके हाथ में नहीं होती थी. डिसीजन मेकिंग पावर जो थी दैट वाज इन द हैंड ऑफ ब्रिटिश एजेंसीज. वहां पे एजेंसीज सेटअप की ब्रिटिश ने अपनी. अब उन एजेंसीज के आपको नाम पता होने चाहिए. फर्स्ट इज बर्ड हैगलर एंड कंपनी. ये ब्रिटिश कह सकते हो आपके उनकी कंपनीज थी. विच वर द कंपनी सेट अप बाय ब्रिटिश,
Bird Hagler and Company. Bird Hagler and Company. Next, मैंने बोला three companies set up की थी. फिर next थी Andrew Yule. Bird Hagler's Company. Next, Andrew. सारी लिखनी पड़ेंगी मुझे. Andrew Yule. Andrew Yule. First, Bird Hagler's and Company. Second, Andrew Yule. And third is Jordan Skinner. Jordan Skinner. Jordan Skinner. These were the three agencies set up by British. These rich entrepreneurs, this jitna bhi investment thi done by them, but decision making power regarding trade was in the hands of these three industries. It means they were dominated by British companies, managing companies. So entrepreneurs the na jo unke haath mein decision making power नहीं थी, सिर्फ वो पैसा लगा सकते थे बस. डिसीजन मेकिंग पावर रिगार्डिंग ट्रेड इंपोर्ट एक्सपोर्ट वाज ओनली इन द हैंड ऑफ ब्रिटिश मैनेजिंग एजेंसीज. तो एजेंसीज के आपको नाम पता होना चाहिए, क्योंकि कल को पता क्या होता है, एक में तीनों देखे, एक में एक कैसे क्वेश्चन आप कहोगे इसका क्या क्वेश्चन बनना, एक में तीनों दे दिए ए ऑप्शन में, जैसे बी में एक करेक्ट है दो रॉन्ग है, ठीक है, सी में भी दो करेक्ट है एक रॉन्ग है, आपको कहा जाएगा विच इज द करेक्ट ऑप्शन. फिर जिसमें ये तीनों नाम होंगे आपको अपने आप पता चलेगा कि दीज आर द थ्री मैनेजिंग एजेंसीज. तो ऐसे वाले क्वेश्चंस भी आते हैं, ठीक है, ये ना हो कि आप इनको छोड़ दो कि ये क्वेश्चन कैसे आएगा, आपको तो ऐसे सब्जेक्टिव क्वेश्चन ही आने, नेम ब्रिटिश एजेंसीज. तो ये तीनों देके गलत वाली देके आपको पूछा जा सकता है विच ऑप्शन इज करेक्ट. तो नेक्स्ट इज जॉबर. जॉबर कौन होते थे, एक आपको पिक दिखाती हूँ, वहां से आपको अपने आप आ जाना. ये देखो जॉबर्स, हु वर जॉबर्स, वर्कर्स का मैं बाद में बताती हूँ. फर्स्ट ऑफ ऑल सी दिस पिक एंड हैव आइडिया कि कैसा पर्सन होएगा. लुक हियर, ये है जॉबर. जॉबर आपको ऐसे दिख रहा है जैसे कि एजेंट की तरह कोई पर्सन. 96. नाउ लिसन, जॉबर होते कौन थे, जॉबर्स वर द एजेंट्स ऑफ द इंडस्ट्रीज. इंडस्ट्रियलिस्ट हायर्ड जॉबर्स, इंडस्ट्रियलिस्ट ने जॉबर्स को हायर किया हुआ था. जॉबर्स वेंट विलेज टू विलेज and they hired workers and recruited them in the industries. Jobber ek village to village jaate the, wahan se workers ko leke industries mein job dilwate the. Jobbers got two kinds of commission, from two sides they got commission. Jobbers ko do taraf se commission milti thi, they got commission from two sides. कौन देता था इन्हें कमीशन, फर्स्टली बाय वर्कर हुम दे रिक्रूटेड टू द इंडस्ट्री, वो वर्कर जिसको ये काम दिलवाते थे वो इनको कमीशन देता था. एंड देन इंडस्ट्रियलिस्ट आल्सो फॉर हुम दे रिक्रूटेड द वर्कर्स. इंडस्ट्रियलिस्ट इतने फ्री नहीं होते थे, उनके पास टाइम नहीं होता था, वो वर्कर्स हायर ही नहीं करते थे. दिस वर्क वॉज डन बाय जॉबर, उन्होंने जॉबर हायर किए हुए थे. जॉबर प्लेस टू प्लेस विलेज टू विलेज जाते थे एंड दे हायर्ड वर्कर्स एंड देन रिक्रूटेड दोज वर्कर्स इन द, उन वर्कर्स को किधर रिक्रूट करते थे, इन द इंडस्ट्रीज. एंड जॉबर्स गोट कमीशन फ्रॉम टू साइड्स, कौन कौन इन्हें कमीशन देता, फर्स्टली वर्कर हुम दे रिक्रूटेड टू द इंडस्ट्री, क्योंकि उसे जॉब मिल गई इसलिए वो कमीशन देता. सेकेंड कौन कमीशन देता, इंडस्ट्रियलिस्ट. वाई दे गेव कमीशन टू जॉबर, बिकॉज उनके लिए इन्होंने वर्कर्स को हायर किया था, उनका काम इजी किया था, दैट्स वाई वर्कर्स गोट, जॉबर्स गोट कमीशन फ्रॉम टू साइड्स. अब वर्कर्स आते कहां से थे,
पहली बात तो वर्कर्स उन्हीं एरियाज में से आते होंगे जहाँ पे इंडस्ट्रीज थी। फॉर एग्जाम्पल मैंने बोला कि कानपुर में गई हूँ, तो कानपुर के साथ वाले विलेजेस में से ही आते होंगे। अभी मैं बोलूँ कि फगवाड़ा में JCT मिल है, वर्कर्स कहाँ से आते होंगे? तो आप ये तो कहोगे नहीं कि वर्कर्स दिल्ली से आते हैं, वर्कर्स कानपुर से आते हैं। क्या वर्कर्स सफर ही करते रहते हैं सारा टाइम? वर्कर्स पास वाले एरियाज में से आते हैं, ठीक है, साथ में जो एडजॉइनिंग विलेजेस होते हैं वहां से आते हैं। अब इधर क्या होता था, बॉम्बे के वर्कर्स जो थे वो कहाँ से आते थे? फर्स्ट बॉम्बे के वर्कर्स आते थे, साथ में एक एरिया था रत्नागिरी, तो हियर यू हैव टू लर्न द नेम, रत्नागिरी से आते थे बॉम्बे मिल वर्कर्स जो थे, दे मोस्टली केम फ्रॉम रत्नागिरी। कहाँ से आते थे? रत्नागिरी। बॉम्बे मिल वर्कर्स मोस्टली केम फ्रॉम रत्नागिरी एंड कानपुर एडजॉइनिंग विलेजेस, दे केम फ्रॉम द एडजॉइनिंग विलेजेस। वेयर डिड वर्कर्स, वन मोर क्वेश्चन, बॉम्बे मिल वर्कर्स मोस्टली केम फ्रॉम, तो आपको तीन प्लेसेस देके, फोर प्लेसेस देके पूछा जाना है एंड यू हैव टू सेलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन। फिर आपको अपने आप पता चलेगा कि इसमें से रत्नागिरी को करेक्ट करना है। इज इट क्लियर? तो रत्नागिरी से आते थे बॉम्बे के वर्कर्स। नेक्स्ट, हु हायर्ड जॉबर्स, वर्कर्स और इंडस्ट्रियलिस्ट, हु रिक्रूटेड वर्कर्स टू द इंडस्ट्रीज। अब मैं पूछती हूँ एक मिनट, आप बताओ, ब्रिटिश ऑफिशियल्स, जॉबर और इंडस्ट्रियलिस्ट? जॉबर। तो ऐसे वाले क्वेश्चन ही बनेंगे ना। वन मार्क क्वेश्चन अगर फ्रेम करने हैं तो यू हैव टू लर्न हाउ टू फ्रेम वन मार्क क्वेश्चंस, आने भी चाहिए। ये नहीं है कि लेसन पढ़ा और काम खत्म। तो इसके बाद आपका आ जाता है एडवर्टाइजमेंट्स। एडवर्टाइजमेंट्स टॉपिक है, एडवर्टाइजमेंट्स। लुक हियर, एक तो आपको ये लर्न करना है, वेट, फ्लाई शटल। What do you mean by fly shuttle? It is a mechanical device used for weaving. Name the mechanical device used for weaving fly shuttle. One more question. Mechanical device used for weaving is flying shuttle. Next advertisements hain. You have to learn the name of the images of gods and goddesses दिए हुए हैं, rulers के दिए हुए, you have to learn that.